and welcome back to SK Mane Kids, and we are back again with a new question. And really, we are going to do a question in demand. Or today's question is again very interesting. This is much based on Newtonian mechanics. This is much based on Newton's laws of motion. And the question is ki a body has an acceleration of 3 m/s² at 30 degree to the positive direction of an x-axis. The mass of the body is 2 kg. Find A, the x component, and B, the y component of the net force acting on the body, and C, what is the net force in unit vector notation? We know the question is easy, and question is a lot easy, but also is what? कि ये हमारा जो question है, this is also a lot interesting. यहाँ पे अगर मैं इसको solve करने की कोशिश करूँ from right here, I'm sorry, wait, let me change it. Alright, if I try solving the problem right from here, तो मैं यहाँ पे देख सकता हूँ कि first of all in A I need to evaluate कि ये जो net force acting on the body है Newton's first law of motion. When there is no net force, there is no net acceleration. तो यहाँ से एक conclusion drive होता है कि जब net force है तो net acceleration है. Second law of motion. Newton, the great scientist Sir Isaac Newton, he had 3 laws of motion, actually 4. Fourth was of much of universal gravitation. तो second में जब net force है तो net acceleration है. यहाँ पे मतलब net acceleration है तो भाई कोई net force तो होगा ना. There will be some net force. तो ये net force का x component क्या है? If it is, okay, all right. What we have to do, तो हम लोग body suppose कर लेते हैं. मैंने suppose किया यहाँ पे body, इसका mass 2 kg. अब its acceleration is 3 m/s² at 30 degree to the positive x-axis, to a positive direction of an x-axis. तो यहाँ पे मैंने 30 degree तक extend कर लिया. यहाँ पे मैंने कोई भी x-axis suppose किया. This angle is 30 degree. इतना acceleration हो रहा है, which is इसका magnitude हम लोग बता दिए कि 3 m/s² 30 degree to the positive direction of an x axis. अब the question becomes a lot easy. मैंने acceleration को क्या किया, इसका x and y component निकाल लिया. यहाँ पे मैंने perpendicular भी draw किया to the x axis. ये मैंने क्या किया, acceleration को यहाँ पे कर दिया और यहाँ पे remember one thing always and always. Any vector which is given in a certain direction can be shown as 3 vectors in 3 different directions. कोई भी vector अगर आप चाहो, आपके पास कोई भी given vector in a single direction है, तो अगर आप चाहो इसी vector को आप 3 vector बना सकते हो in 3 different directions where it will be perpendicular. बस magnitude change होने वाला है ताकि ये जब तीनों वेक्टर्स को ऐड करें तो हम लोग को फाइनल अपना पहले वाला वेक्टर ही मिले. तो इसका एक्स कंपोनेंट ए एक्स हो जाएगा, इसका वाई कंपोनेंट ए वाई हो जाएगा. वेक्टर्स एंड वेक्टर्स, हम लोग जानते हैं व्हाट कि एफ नेट, वेक्टर एफ नेट इज मास इनटू एक्सेलरेशन, वेक्टर एक्सेलरेशन. तो इसका जो एक्स कंपोनेंट होगा ऑफ नेट फोर्स, दैट विल बी व्हाट, मास इनटू एक्सेलरेशन का एक्स कंपोनेंट. तो दिस इज मास 2 kg मल्टीप्लाइड बाय व्हाट, मल्टीप्लाइड बाय द एक्सेलरेशन का एक्स कंपोनेंट. सो हियर इज द एक्सेलरेशन, इसका एक्स कंपोनेंट. एक्स कंपोनेंट मतलब कि मैंने एक्सेलरेशन को एक्स एक्सिस के टुवर्ड्स बना दिया. अगर मैं एक्सेलरेशन को क्या करना है, बस इसको ऐसे पकड़ो, यू हैव टू ब्रिंग इट डाउन, यू हैव टू थ्रो इट इन सच वे कि डायरेक्टली एक्स एक्सिस पे इट कम्स. तो जब ये ऐसा होगा तो इसका मैग्नीट्यूड भी डिक्रीज इंक्रीज हो सकता है. दैट कैन बी गवर्न बाय एक्सेलरेशन इनटू कोस ऑफ द एंगल इट इज मेकिंग विद द एक्सिस. तो 30 डिग्री एक्सेलरेशन एक्चुअल में क्या था, 3 m/s² कोस ऑफ 30 डिग्री. दिस इज कॉस ऑफ 30 डिग्री, यहाँ पे हो गया 2 kg मल्टीप्लाइड बाई 3 m/s² इंटू में कॉस 30 इज जस्ट √3/2, नो यूनिट, 2 and 2 कैंसिल ईच अदर, 1 and 1. सो दिस इज अफकोर्स 3 m/s², kg m/s² इज न्यूटन. 3 √3 इज समथिंग अबाउट, हम लोग √3 को 1.7 या फिर कुछ और एक्सटेंड करके ले सकते. सो दिस इज 5.2 न्यूटन,
दिस इज गोइंग टू बी 5.2 न्यूटन, यानी कि नेट फोर्स का जो हमारा एक्स कंपोनेंट है दैट इज रियली 5.2 न्यूटन एंड हेंस द प्रॉब्लम इज सॉल्व्ड। वैसे हमें करना है द नेक्स्ट, व्हाट वी हैव टू डू कि नेट फोर्स का अब हमें वाई कंपोनेंट चाहिए। वी रिक्वायर द वाई कंपोनेंट, सो दिस इज मास इनटू एक्सेलरेशन का वाई कंपोनेंट। मास इज अगेन 2 kg मल्टीप्लाइड बाय एक्सेलरेशन इन द वाई एक्सिस टूवर्ड्स द वाई एक्सिस इज व्हाट। अब ये हो गया 90 - 30 degrees, सो ऑब्वियसली 60 degrees, तो cos ऑफ 90 - 30 इज आपको साइन ऑफ 30, इसीलिए इसे हम साइन ऑफ 30 भी लिखते हैं। सो 2 kg इंटू 3 m/s² साइन 30 इज 1/2, 22 कैंसिल ईच अदर अगेन इन 1 and 1 10, सो दिस इज 1 सॉरी दिस इज रियली 3 newton। और यहाँ से हमें मिल रहा है कि नेट फोर्स का जो हमारा वाई कंपोनेंट है, ओके आई हैव द वाई कंपोनेंट ऑफ नेट फोर्स एज 3 newton। ओके ऑल राइट, एंड नाउ नेक्स्ट व्हाट वी हैव टू डू इज टू फाइंड आउट इट इन यूनिट वेक्टर नोटेशन। ये जो नेट फोर्स है हमारा, इसका यूनिट वेक्टर नोटेशन क्या होगा, यानी कि मुझे यहाँ पे आई डोंट हैव टू टेल व्हाट एंगल इट इज मेकिंग। ये जो मेथड होता है दिस इज मैग्नीट्यूड एंगल नोटेशन, मैग्नीट्यूड एंगल मेथड। लेकिन हम ऐसे भी कर सकते हैं कि इतना लंबा प्रोसेस के बजाय अगर हमें कंपोनेंट्स पता है 5.2, 3, तो इन्हीं को किस एक्सिस के टुवर्ड्स है, यहाँ पे आप एक यूनिट मैग्नीट्यूड का वेक्टर ले लो इन सेम डायरेक्शन, यहाँ पे एक यूनिट मैग्नीट्यूड का वेक्टर ले लो आई कैप एंड जे कैप रिस्पेक्टिवली, प्रॉब्लम इज सॉल्व। बस करना क्या है कि यहाँ पे ये भी वेक्टर होगा, इंस्टेड ऑफ एक्स एंड वाई विल बी बोथ एक्स एंड वाई, इंस्टेड ऑफ सेपरेटली एक्स एंड वाई ये एक्स एंड वाई दोनों का होगा। सो वेक्टर एफ नेट इज व्हाट, इसका एक्स कंपोनेंट पहले हम लोग लेते हैं, सो 5.2 न्यूटन किस डायरेक्शन में आई कैप प्लस में क्या हुआ 3 newton किस डायरेक्शन में जे कैप, यहाँ पे भी प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हो चुका है ए बी सी। फाइनली यहाँ पे फर्स्ट प्रॉब्लम वाज राइट हियर, सेकंड हियर, थर्ड हियर, हमारा पूरा का पूरा प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। दैट वाज रियली नाइस प्रॉब्लम एंड होप यू ऑलवेज लाइक एंड एंजॉय टुडेज वीडियो एंड टुडेज प्रॉब्लम एंड थैंक्स टू ऑलवेज फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। जय हिंद, जय भारत।